अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो आपके लिए है। दुनिया में सबसे खूबसूरत जोड़ी हज़रत मोहम्मद और बीबी खदीजा की है। रूह का सुकून चाहते हैं तो लोगों को माफ़ करना सीखिए, क्योंकि आप भी तो अपने रब से यही उम्मीद रखते हैं ना। फ़जर की नमाज वसीला है अल्लाह से मुलाकात करने का। वरफ़ाना लका ज़िक्रा का, मेरे नबी का ज़िक्र हमेशा बुलंद रहेगा, बुलंद रहेगा।